इंडिया का सबसे ताकतवर बकरा और सामने है पाकिस्तान का सबसे खतरनाक बकरा। सोचो, जब यह दोनों अखाड़े में टकराएंगे तो क्या होगा। इंडियन बकरे को खिलाया गया बादाम, चना और ताज़ा दूध, बनाया गया उसे लोहे जैसा मजबूत। पाकिस्तानी बकरे को खिलाया गया खजूर, सेब और मलाई। दोनों बकरे अखाड़े में आते हैं। अखाड़े में भीड़ जोश में है, एक तरफ भारतीय दर्शक तो दूसरी तरफ पाकिस्तानी दर्शक। और फिर शुरू होती है भिड़ंत। दोनों बकरे सीधा एक दूसरे पर झपटते हैं, सींग से सींग टकराते हैं, मिट्टी उड़ती है चारों तरफ, शोर, तालियां और जोश का तूफान। अगर आप चाहते हो कि पाकिस्तानी बकरा हारे तो वीडियो को लाइक करो, और अगर आप चाहते हो कि इंडियन बकरा जीते तो सब्सक्राइब जरूर करो। कौन जीतेगा कमेंट करो।